हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत और आज हमारे पास है माइक्रोटेक का सेट जिसका मॉडल नंबर होगा EB900 करके। इसमें दोस्तों जो प्रॉब्लम है कस्टमर के यहाँ काफ़ी दिनों से रखा था, इसमें डस्ट धूल मिट्टी इतनी ज़्यादा चली गई जिसके कारण से इसमें कंटिन्यू बीप आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने इसकी PCB को क्लीन कर दिया है, लेकिन फिर भी इसमें प्रॉब्लम है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। MCB दोस्तों हमने ऑन कर दिया है, ऑन करते ही यहाँ पर आप सुन सकते हो इसमें कंटिन्यू बीप आ रहा है। ऐसे ही ये कंटिन्यू बीप करता है। चलिए देखते हैं इसमें प्रॉब्लम कहाँ से है, किस कारण से बीप आती है और इसे ठीक करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों उसके लिए हमें मल्टीमीटर को सेट करना पड़ेगा DC मोड पे। तो मैं मल्टीमीटर को DC मोड पे कर लेता हूँ। यहाँ पे हमने मल्टीमीटर को DC मोड पे कर लिया है। अब दोस्तों हम मल्टीमीटर की एक वायर हम बैटरी माइनस से कनेक्ट कर देंगे, जहाँ पर हमारा बैटरी माइनस की वायर जुड़ी होगी। तो यहाँ पर हमारी बैटरी माइनस की वायर है, तो एक वायर मल्टीमीटर की ब्लैक इस पर हम कनेक्ट कर लेंगे। दूसरी वाली वायर से दोस्तों हम माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 1 पे वोल्टेज चेक करेंगे। यहाँ पे हमारी 5 वोल्ट होनी चाहिए। अगर यहाँ से हमारी 5 वोल्ट से कम आती है, 2 वोल्ट 3 वोल्ट या 3.5 वोल्ट के आसपास, तो इस तरीके से ये कंटिन्यू बीप करेगा। तो सबसे पहले हमें माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 1 पे वोल्टेज चेक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक छोटा सा कट लगा हुआ है, उसी के हमारी जो काउंटिंग होती है पिन नंबर 1 की वहीं से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने कनेक्ट कर दिया है और जैसा कि दोस्तों आप मल्टीमीटर के डिस्प्ले पे देख सकते हो 4.95 वोल्ट के आसपास हमारा यहाँ पे वोल्टेज हमें मिल रहा है। यानी कि दोस्तों 5 वोल्ट यहाँ पे हमारी प्रॉपर तरीके से आ रही है, फिर भी हमारा बीप कर रहा है। अब दोस्तों हमें माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 20 पे वोल्टेज चेक करना है, इस पर भी सेम वोल्टेज होनी चाहिए। तो यहाँ से आप काउंट कर सकते हो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, इस तरीके से आप काउंट करके उसके जस्ट बगल से 15 पिन स्टार्ट होती है। मैं अभी आपको दिखा दे रहा हूँ, देखिए 14 ये है, उसके बाद यहाँ पे हमारी 15वीं पिन है। 15 के बाद इस तरीके से आप 16 17 18 19 20 इस तरीके से काउंट करके पिन नंबर 20 पे आपको फिर से वोल्टेज चेक करना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने पिन नंबर 20 पे मल्टीमीटर की वायर कनेक्ट कर दी, सेम वोल्टेज आ रही है। आप देख सकते हैं 4.99 वोल्ट के आसपास आ रही है। अगर दोस्तों पिन नंबर 1 पे भी 5 वोल्ट ना रहे और या फिर पिन नंबर 20 पे भी 5 वोल्ट ना रहे, तो इस केस में ये कंटिन्यू बीप करेगा। इन दोनों पिनों पे हमारी 5 वोल्ट की सप्लाई हमें मिल रही है। अब दोस्तों हमें माइक्रो कंट्रोलर चेंज करके देखना है। अगर ये सप्लाई दोनों ओके होती है तो हमें माइक्रो कंट्रोलर चेंज करना है। तो यहाँ पे दोस्तों माइक्रो कंट्रोलर हमने पहले से ही चेंज करके देख ली थी। माइक्रो कंट्रोलर हमारी पूरी तरीके से ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, अगर आपके पास कभी भी बीप साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसी तरीके से चेक करके प्रॉब्लम आप ठीक कर सकते हो। तो माइक्रो कंट्रोलर दोस्तों हमने पहले ही चेंज करके देख ली थी। माइक्रो कंट्रोलर ये वाली भी हमारी ठीक है और जो लगी है ये वाली भी हमारी ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर दोस्तों माइक्रो कंट्रोलर IC भी ठीक होती है और फिर भी इसी तरीके से कंटिन्यू बीप की साउंड आए, तो इसके आगे दोस्तों हमें चेक करना है क्रिस्टल। यहाँ पे PCB में आप देख सकते हैं माइक्रो कंट्रोलर IC के जस्ट बगल यहाँ पे क्रिस्टल लगा हुआ है, जिसकी लोकेशन होगी XL1 करके। आपको इसे चेक करके देखना है, आपकी प्रॉब्लम यहाँ से मिल जाएगी। तो अभी दोस्तों हम इसे रिमूव करते हैं और इसमें दूसरा क्रिस्टल लगा के फिर से इसे बैटरी से कनेक्ट करके आपको चेक करवा देते हैं। अगर ये आपके पास नहीं है तो कोई ख़राब PCB आपके पास पड़ी हो तो उसमें से निकाल के इसमें यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले हम इसे रिमूव करके दूसरा लगाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने इसे चेंज कर दिया है, आप देख सकते हैं इसमें हमने दूसरा क्रिस्टल लगा दिया है। हमारे पास एक ख़राब PCB पड़ी हुई थी, उसमें से निकाल के हमने लगा दिया है। ये वाला हमारा पुराना वाला क्रिस्टल है, आप देख सकते हैं, और इसमें हमने नया नहीं लगाया है, हमारे पास दूसरी PCB पड़ी थी, उसमें से निकाल के हमने इसमें यूज़ कर लिया है। अब दोस्तों हम इसे फिर से बैटरी से कनेक्ट करके आपको चेक करके दिखा देते हैं। तो हमारी इन्वर्टर की जो वायर है वो पहले से ही बैटरी के साथ कनेक्ट है। MCB ऑन करते हैं, यहाँ पे हमने MCB ऑन कर दी है और अब हम स्विच ऑन करेंगे। स्विच हमारी पहले से ही ऑन थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेट हमारा ऑन हो चुका है। UPS ऑन की LED तो ग्लो कर गई, लेकिन यहाँ पे हमारा ओवरलोड आ रहा है। तो एक प्रॉब्लम हमने ठीक कर ली, दूसरी प्रॉब्लम इसमें आ रही है जो कि ओवरलोड की है, इसे भी ठीक करते हैं। इसका कारण ये है दोस्तों, सेट हमारा काफ़ी दिन से रखा हुआ था कस्टमर के यहाँ, इसमें धूल मिट्टी डस्ट और नमी के कारण इसमें दूसरी प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हो रही है। तो चलिए दोस्तों इसे भी ठीक करते हैं। इसे किस तरीके से ठीक करना है वो भी मैं आपको एक ही वीडियो में दिखा देता हूँ। तो फिर से दोस्तों हमें मल्टीमीटर को सेट करना है DC मोड पे और मल्टीमीटर की एक वायर फिर से हमें बैटरी माइनस पे कनेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ पे हमने मल्टीमीटर की एक वायर बैटरी माइनस पे कनेक्ट की हुई है और अब हम मल्टीमीटर की दूसरी वाली वायर से माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 5 पे वोल्टेज चेक करेंगे, जो कि पिन नंबर 5 ओवरलोड की पिन है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने MCB ऑन कर दी है
और अब हम वोल्टेज चेक करते हैं। फ़ैन देखिए कितनी तेज़ी से रन कर रहा है, क्योंकि सेट हमारा ओवरलोड पे है, इसलिए यहाँ पे फ़ैन भी रन कर रहा है। तो अब हम माइक्रो कंट्रोल के पिन नंबर 5 पे यहाँ पे वोल्टेज देखते हैं, हमें कितने वोल्ट मिल रहे हैं। यहाँ पे अगर वोल्टेज होंगे तो हमारा सेट ओवरलोड दिखाएगा ही दिखाएगा। तो हम माइक्रो कंट्रोल के पिन नंबर 5 पे वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ से काउंट करते हैं 1 2 3 4 5, इस तरीके से आपकी जहाँ पे भी 5 नंबर पिन हो वहाँ पे आपको वोल्टेज चेक करना है। तो 2 3 और 4 और यहाँ पे आ रहा है 5। हमने माइक्रो कंट्रोल के पिन नंबर 5 पे मल्टीमीटर की वायर कनेक्ट कर दी है और आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं 3.49 वोल्ट के आसपास यहाँ पे हमारी वोल्टेज आ रही है। अगर दोस्तों यहाँ पे हमारी वोल्टेज रहेगी, एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, तो हमारा सेट ओवरलोड बताएगा ही बताएगा। तो यहाँ पे हमारी वोल्टेज आ रही है। अब ये वोल्टेज कहाँ से आ रही है उसे हम देखते हैं। ओवरलोड सेंस करने के लिए यहाँ पे आईसी लगी हुई है LM324N, आप देख सकते हैं U3 के लोकेशन पे हमारी ये आईसी लगी हुई है और जिसका नंबर होगा LM324N। यहीं से हमारी ओवरलोड की सिग्नल आती है माइक्रो कंट्रोलर को, तो हमारा सेट ओवरलोड दिखाता है। अगर दोस्तों यहाँ पे ये आईसी ख़राब हो जाए तो हमारी माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 5 पे वोल्टेज चली जाती है, जिसके कारण से हमारा सेट बिना कोई लोड के ही ओवरलोड दिखाने लगता है। तो हमें इस आईसी को चेंज करना है। अभी हम आईसी को चेंज करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने आईसी चेंज कर दी है। आईसी का जो नंबर है एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, LM324N आईसी का नंबर है। जब भी दोस्तों आप सेट में आईसी चेंज करें तो बेस ज़रूर लगाएं। बेस लगाने का फ़ायदा ये है, कभी भी अगर आपकी आईसी फिर से ख़राब होती है तो ईजिली आप आईसी को निकाल के दूसरी आईसी चेंज कर सकते हैं। बार बार आपको सोल्डिंग या डिसोल्डिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक चीज़ और दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। ऐसे ही काफ़ी सारी वीडियो मैंने बना के अपने चैनल पावर तक पे अपलोड की हुई है। और भी इस टाइप की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वीडियोस को देख सकते हैं। तो आप चलिए दोस्तों चेक करते हैं हमारी प्रॉब्लम ठीक हुई या नहीं। तो एमसीबी को हम ऑन करेंगे, जो हमारी डीसी एमसीबी है हमने यहाँ पे ऑन कर दी है। और अब हम इन्वर्टर की स्विच ऑन करते हैं। स्विच यहाँ पे हमने ऑन कर दी है। स्विच ऑन करते ही दोस्तों आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे केवल यूपीएस ऑन की एलईडी ग्लो कर रही है, कोई ओवरलोड की एलईडी यहाँ पे ग्लो नहीं कर रही है। जैसा कि ऑन करते ही पहले ओवरलोड की यहाँ पे हमारी एलईडी ग्लो कर जा रही थी। अब यहाँ पे एक ही एलईडी केवल ग्लो कर रही है जो कि यूपीएस ऑन की है। अब दोस्तों एक बार फिर से मैं आपको माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 5 पे वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमारी कोई वोल्टेज नहीं होगी, 0 वोल्ट हो गई होगी। अगर यहाँ पे वोल्टेज रहेगी पिन नंबर 5 पे तो हमारा ओवरलोड दिखाएगा। तो मल्टीमीटर की एक वायर हम बैटरी माइनस पे कनेक्ट करेंगे। तो हमारी जो हीट सिंक है 7805 की, ये बैटरी माइनस के साथ कनेक्ट होती है। तो हमने एक वायर मल्टीमीटर की यहाँ पे कनेक्ट कर ली है और दूसरी वाली वायर से माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 5 पे यहाँ पे मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। कोई वोल्टेज नहीं होगा, वोल्टेज हमारा यहाँ पे 0 हो गया होगा। तो यहाँ पे पिन नंबर 5 पे हमने कनेक्ट कर दी है। आप देख सकते हैं 18.6 के आसपास हमारा आ रहा है, जो कि ये मिली वोल्ट करंट है। यहाँ पे ये कोई करंट नहीं है, मिली वोल्ट में आप देख सकते हैं हमारा मल्टीमीटर दिखा रहा है। तो वोल्टेज दोस्तों यहाँ पे हमारी 0 हो गई है। अब हमारा ओवरलोड नहीं दिखा रहा है। जैसे ही यहाँ पे वोल्टेज आएगी हमारा सेट ओवरलोड दिखाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप चेक करके ओवरलोड की प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। माइक्रो कंट्रोलर की पिन नंबर 5 पे कोई वोल्टेज नहीं होनी चाहिए और यहाँ पे जैसा कि कोई वोल्टेज नहीं है। अब दोस्तों ट्रांसफार्मर के जो ड्रेन के वायर वगैरह हमने डिस्कनेक्ट किए थे, इन सभी को कनेक्ट करके इसकी जो चार्जिंग और आउटपुट है वो मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ। तो इन सभी जो जैक हमने डिस्कनेक्ट किए थे, ट्रांसफार्मर ड्रेन के वायर डिस्कनेक्ट किए थे, इन सभी को अच्छे से कनेक्ट करके फिर मैं आपको आउटपुट वगैरह चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों हमने सभी वायर कनेक्ट कर लिया है। अब हम इन्वर्टर की स्विच ऑन करके आपको आउटपुट दिखा देते हैं। तो एमसीबी हम ऑन करेंगे, डीसी एमसीबी जो कि हमने बैटरी पे कनेक्ट की हुई है। यहाँ पे सेट ऑन करते ही दोस्तों आप देख सकते हैं यूपीएस ऑन की एलईडी ग्लो कर गई और हमारी आउटपुट आ चुकी है। आउटपुट मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे हमारा 100 वाट का बल्ब है जो कि यहाँ पे अच्छे से ऑन ऑफ कर रहा है, इन्वर्टर के साथ कनेक्ट है। 200 वाट हमने लोड डाल दिया है। बैटरी से जो करंट ले रहा है देख सकते हैं 21.6 के आसपास हमारा करंट ले रहा है। और अब हम चार्जिंग भी कनेक्ट करके आपको चेक करके दिखा दे रहे हैं। तो चार्जिंग की वायर हमने यहाँ पे मेन 220 बोर्ड में कनेक्ट कर दी है और यहाँ पे देखिए मेंस हमारा ऑन हो चुका है और चार्जिंग की एलईडी भी ब्लिंक करना स्टार्ट हो चुकी है। एम्पियर आप देख सकते हैं 15.1 एम्पियर के आसपास हमारा एम्पियर हो रहा है, चार्जिंग आ रहा है। और हमारा इन्वर्टर फर्स्ट क्लास हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे से आउटपुट वगैरह भी काम कर रहा है, चार्जिंग वगैरह भी अच्छे से कर रहा है।
तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप भी ठीक कर सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे आप हमारे पहली बार आए हो तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। थैंक्स।